नमस्कार, आप देख रहे हैं अलर्ट। रेलवे ने मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के उपयोग के लिए अतिरिक्त कोविड देखभाल डिब्बों को रवाना किया। मध्य प्रदेश में आइसोलेशन डिब्बे जबलपुर में उपलब्ध कराए जाएंगे। महाराष्ट्र में नंदुरबार में आइसोलेशन डिब्बों को पालघर पहुंचाया गया। देश के अलग अलग हिस्सों में इस समय 191 रेल डिब्बों को कोविड देखभाल डिब्बों के रूप में उपयोग में लाया जा रहा है। इन रेल डिब्बों में 2,929 निःशुल्क बिस्तर उपलब्ध हैं। इसके अलावा विभिन्न राज्यों में उपयोग के लिए रेलवे ने लगभग 64,000 बिस्तर तैयार रखे हैं। रेलवे द्वारा उपलब्ध कराई जा रही खान-पान सुविधा तथा स्वच्छता पर इन डिब्बों में सेवाएं लेने वाले मरीजों की सकारात्मक प्रतिक्रिया मिल रही है। रेल मंत्रालय कोविड-19 महामारी के खिलाफ लड़ाई में अपनी पूरी क्षमता से राष्ट्र को संबल प्रदान कर रहा है। अपनी बहुस्तरीय पहल के अंतर्गत रेलवे ने देश के विभिन्न स्थानों पर लगभग 4,000 कोविड देखभाल डिब्बों को उपलब्ध कराया है, जिनकी कुल क्षमता लगभग 64,000 बिस्तरों की है। राज्यों को उनकी आवश्यकता के अनुरूप मदद करने अपनी विभिन्न पहल को जारी रखने के क्रम में भारतीय रेलवे ने सत्ता और विकेंद्रीकरण की कार्य योजना शुरू की है, जिसके अंतर्गत रेल मंडलों और रेल खंडों को और अधिकार दिए जा रहे हैं ताकि अपेक्षाओं को पूरा किया जा सके और विभिन्न समझौतों का अनुपालन हो सके। यह रेल डिब्बे आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हैं और मांग के अनुरूप रेलवे नेटवर्क पर कहीं भी उपलब्ध हो सकते हैं।